आकर बरास्ता वजीराबाद, हाफिजाबाद, फैसलाबाद, खानावाद, मुल्तान, रोड़ी, हैदराबाद, कराची जाने के लिए 46 डाउन पाकिस्तान एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर आ रही हैं। बरास्ता फैसलाबाद, कराची जाने के लिए पाकिस्तान एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर आ रही हैं। स्टेशन प्लेटफॉर्म पर दाखिल होने से पहले अपना सफरी टिकट या प्लेटफॉर्म टिकट जरूर हासिल करें, वरना आप बगैर टिकट मुसाफिर तस्वर किए जाएंगे।